हाय गाइस, अभी हम लोंगबोको वाटरफॉल फ्लाईओवर के नीचे में है। देखो ये कितना अच्छा सुंदर दृश्य है। ये देखो, कभी आपको भी टाइम मिलता है तो आओ। ये मांझा से तकरीबन 30 किलोमीटर दूर है। और ऐसा नहीं है, सुबह ही जल्दी आया करो, तभी आपका समय इधर गुजर सकता है, क्योंकि समय लंबा, ये एरिया लंबा है और आप लोग जो है फिर कवर नहीं कर पाएंगे। तो गाइस, आशा करते हैं कि आप भी जो है कभी इधर मनोरंजन के लिए आ सकते हैं।